हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है क्रिएट मनीष यूट्यूब चैनल पे नई वीडियो के साथ। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि रेडमी फ़ोन में साउंड नॉट वर्किंग यानी कि आवाज़ नहीं आता। आप गाना सुनने जाते हो तो म्यूजिक यानी कि आवाज़ ही नहीं आता, या आपके पास कोई कॉल करता है तो उसका आवाज़ ही नहीं आता। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व करोगे? अगर आप लोग को नहीं आता तो फिर इस वीडियो में बने रहिए। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि रेडमी फ़ोन में आपके पास कोई कॉल करता है तो उसका आवाज़ नहीं आता, तो उस प्रॉब्लम को ठीक करने को बताने वाला। इस वीडियो में आपको कुछ ट्रिक बताने वाला हूँ। वो ट्रिक आप लोग कर लोगे तो आपके साउंड यानी कि जो स्पीकर में आवाज़ नहीं आता था वो आने लगेगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सिंपल अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे में आना है। उसके बाद यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक आप जैसे करेंगे तो आपको यहाँ पे देख लेना है कि आपका यानी कि ये एडजस्ट वॉल्यूम मीडिया का यानी कि कम है या ज़्यादा। यहाँ पे आप देख लीजिएगा। सिंपली आपका अगर कम होगा तो सिंपली इसे बढ़ा लीजिएगा यहाँ से। उसके बाद यहाँ पे रिंगटोन का ऑप्शन है, तो इससे भी आप लोग बढ़ा लीजिएगा। अगर आपका ये छोटा सा प्रॉब्लम हुआ तो ये ठीक हो जाएगा। अगर दोस्तों आपको ये भी करने से ठीक नहीं होगा तो सिंपल यहाँ से बैक करके आपको अबाउट फ़ोन में चले जाना है। बाद आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन खुल के आ जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों MI वर्जन, तो सिंपल आपको इस पर क्लिक कर देना। क्लिक आप जैसे करेंगे तो यहाँ पे थोड़ी देर वेट करना। वेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपडेट यानी कि सिस्टम अपडेट यानी कि आपको देख लेना है कि आपका है कि नहीं। यही सॉफ्टवेयर का भी प्रॉब्लम से आपका साउंड स्पीकर आवाज़ नहीं देता। आपके पास कोई कॉल करता है तो आवाज़ नहीं आता, या आप गाना सुनते हो तो आवाज़ नहीं आता। ये सॉफ्टवेयर की भी प्रॉब्लम हो जाती है। तो यहाँ से आप लोग अपडेट कर दीजिएगा। अपडेट अगर हो जाएगा तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर दोस्तों आपको इससे भी सॉल्व नहीं होगा तो दोस्तों आपके फ़ोन में कुछ स्पीकर का तार या कुछ भी प्रॉब्लम हो जाता है तो आप लोग सर्विस सेंटर पर जाकर आप अपना मोबाइल को दिखवा लीजिएगा। वहाँ पे आप जो अपने मोबाइल के बारे में यानी कि प्रॉब्लम बताइएगा, वहाँ पे वो यानी कि ठीक कर देगा। दोस्तों आप भी इस तरीके से अपने रेडमी फ़ोन को स्पीकर आवाज़ नहीं आता तो इस तरीके से आप लोग ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके छोटे भाई को सपोर्ट करें। तब तक के लिए अगले वीडियो मिलते हैं दोस्तों, धन्यवाद।